अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? तो उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। और हाँ, सबसे पहले गुड मॉर्निंग, क्योंकि अभी सुबह का टाइम है, काफ़ी सुबह का टाइम है। और मैं सबसे पहले जो है मैंने बनाया मिल्क शेक, और उसके बाद जो रात का दूध होता है मैं उसकी क्रीम सबसे पहले अलग कर लेती हूँ दूध से, क्योंकि फिर दूध में उसका टेस्ट आ जाता है तो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैं सुबह सुबह ये काम कर लेती हूँ। और मक्खन मैंने निकाल के रखा था क्योंकि आज मेरा बहुत ज़्यादा दिल चाह रहा था कि कोई बेकिंग करूं मैं। और ये फ्रेश मक्खन जो है ये मैंने खुद ही बनाया है और आपके साथ मैं डिटेल में शेयर कर चुकी हूँ। अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो मैं लिंक दे दूँगी, ज़रूर देखिएगा। और ये है मेरे बेडरूम का हाल, आप देख लीजिए। आज फाइनली जी जून के एंड में हमारा एसी इंस्टॉल हो रहा है, लग रहा है। और रूम का हशर नशर कर दिया है जी। सुबह सुबह ही हमने बुला लिया था ताकि मेरे हस्बैंड के ऑफिस जाने से पहले ये काम कंप्लीट हो जाए, लेकिन जो उन्होंने हाल किया सुबह सुबह तो आप देख सकते हैं कि बुरा हाल हुआ हुआ बिल्कुल ही रूम का। और मैं बस किचन में बना रही थी, साथ साथ नाश्ता भी। सुबह हमने उठ के मिल्क शेक ले लिया था ताकि जो है अगर काम वगैरह होगा, मेरे हस्बैंड इनके साथ बिज़ी हो जाएंगे तो थोड़ा सा जो है ना टाइम शायद फिर ना मिले, तो इसलिए मैंने बना लिया था। और उसके बाद बस अब चलते हैं किचन में, नाश्ता बनाते हैं। नाश्ते में आज मैं क्या बना रही हूँ, मैं बनाने लगी हूँ अपने ऑल टाइम फेवरेट ओट्स। और ओट्स की डिटेल में रेसिपी भी मैं आपसे शेयर कर चुकी हूँ, अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो मैं इसका भी लिंक दे दूँगी, आप देख लीजिएगा। ओट्स काफ़ी बार मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ कि हम लोग वीक में 2 से 3 दिन लाजमी लेते हैं, और मेरा तो फेवरेट ब्रेकफास्ट है, मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। मेरे हस्बैंड पहले नहीं खाते थे लेकिन अब कुछ अर्सा हो गया है तो वो भी मेरे साथ ही ओट्स खा लेते हैं, क्योंकि बहुत ही अच्छे और हेल्दी हैं। इनमें फ़ाइबर बहुत ज़्यादा होता है, जल्दी भी बन जाते हैं, कोई इनका इतना मुश्किल बनाना नहीं होता। तो मैं इस तरह से बनाती हूँ। मैं हर तरह के ओट्स बना चुकी हूँ, मसाले वाले ओट्स भी बनाती हूँ, हलीम वाले ओट्स भी बनाती हूँ। वो तो खैर मैंने जिन दिनों वेट अपना कम किया था, बहुत ज़्यादा मैंने खाया, रात के टाइम में वही बनाती थी। लेकिन अब जो है ना नाश्ते में मैं ये वाले लेती हूँ और ये वाले मुझे अच्छे लगते हैं। अगर हुआ पॉसिबल तो मैं वो जो हलीम वाले मसाला ओट्स बनते हैं ना, वो भी आपसे ज़रूर शेयर करूँगी इंशाल्लाह। तो बस अभी ओट्स जो हैं वो मेरे आलमोस्ट बन गए हैं। और ड्राई फ्रूट मैं लाजमी डालती हूँ ओट्स पे, हमेशा कोशिश होती है कि मैं डालूँ। साथ में जो फ्लेक्स सीड्स होते हैं, अलसी के बीज, वो भी ज़रूर डालती हूँ। हस्बैंड के लिए थोड़ी सी चीनी डाल लेती हूँ, अपने लिए नहीं डालती हूँ। हनी या गुड़ जो पिसा हुआ होता है, शक्कर, उसको डाल देती हूँ। और एक और चीज़ मुझे याद आ गई है, आप सब मुझसे पूछते हैं आपका चाय का इतना जो है अंदाज़ा कैसे इतना अच्छा होता है। तो जितनी मैं चाय बनाती हूँ ना, और जितनी मेरे घर में चाय बनती है, तो उसके बाद भी अंदाज़ा अगर ठीक ना हो तो फिर कब ठीक होगा। तो जस्ट प्रैक्टिस है बस बनाने की, इसी वजह से चाय के हमेशा कप का अंदाज़ा बिल्कुल परफेक्ट आता है, ना कम होती है और ना ज़्यादा होती है। तो यही एक रीज़न है, मैंने सोचा शेयर कर लूँ आपके साथ। और बस उसके बाद एसी मेरा इंस्टॉल हो गया है, उन्होंने सिर्फ बेड वगैरह ही बस सही किया, बाकी चीज़ें जो हैं वो मैं खुद ही सेट करूँगी अभी। और मेड भी बस अभी मेरी आ जाएगी, क्योंकि वो सुबह आई थी, फिर मैंने उसको भेज दिया था कि अभी काम हो रहा है, तुम दोबारा आना। और ये सारी चीज़ें अभी, ये जितना भी मेस है जो सुबह सुबह क्रिएट हुआ है, इन सब को मैंने सेट किया। और आज मेड से मैंने सारे जो कैबिनेट्स हैं ना नीचे वाले, ये सारे मैंने अच्छी तरह कपड़े से और फाइनाइल से जो है इनको मैंने साफ़ कराया। और उसके बाद ना बस मैं काम वगैरह कंप्लीट करने के बाद सो गई थी। अभी जी हो रहा है दोपहर का खाना। खाने में आप देखें कि मैं क्या ले रही हूँ जी, ये जो राइस में लेकर आई थी ना, और सालन और साथ चटनी, तो ये मेरा दोपहर का खाना था। और अभी मैं यहीं पे बैठ के रूम में ही कर रही हूँ लैपटॉप पे अपना काम, जो मेरा यूट्यूब का होता है, क्योंकि एसी लग गया था और थोड़ा सा इस टाइम ज़रा दिल चाहता है गर्मियों में थोड़ा रेस्ट करने का, तो इसलिए फिर मैं यहीं पे बैठ के थोड़ा काम कर रही हूँ। अभी है तकरीबन 5 बजे का टाइम। अम्मी आई थी थोड़ी देर के लिए, कहीं काम गई थी, तो वापसी पे मेरे पास आ गई। तो जैसे ही आई तो मुझे खुद ही उन्होंने चाय बना दी। उनको पता है कि मैं चाय की कितनी शौकीन हूँ, तो खुद ही अम्मी ने मुझे बना के दे दी। मैं काम कर रही थी तो अम्मी ने चाय बना के दे दी कि तुम शाम की चाय जो है ना पी लो और जल्दी से अपना काम कंप्लीट करो। अच्छा, एक और मैं आपको मज़े की बात बताऊं, मैं जाने लगी हूं अभी बाहर। कल का व्लॉग जो मैंने आपसे शेयर किया था ना, आपने देखा होगा कि बस मैंने व्लॉग अपलोड किया और मैं फ़ौरन ही घर से निकल गई, मैंने देखा भी नहीं ना, इसलिए आपके कमेंट्स का रिप्लाई कल सबका मैंने लेट किया था। इतनी तेज़ बारिश हो रही थी, तूफ़ान आया हुआ था, और मुझे पता नहीं क्या सूझी कि मैंने कहा मैंने तो जाना है बाहर, मैं इतने दिन से बाहर गई नहीं हूँ।
और बस मैंने भाई को कहा कि तुम आओ चलते हैं। तो मैं रास्ते में शूट नहीं कर सकी क्योंकि मैं ड्राइव कर रही थी, तो जो तूफ़ान था ना, बस शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम पहुंच गए गीगा मॉल। और गीगा मॉल जैसे ही हम पहुंचे हैं ना तो बारिश रुक गई यहाँ पे, इसलिए रास्ते में मैंने कुछ भी शूट नहीं किया क्योंकि ड्राइव मैं कर रही थी और भाई का बिल्कुल मूड नहीं था। मैंने उससे बहुत कहा, लेकिन यही चलता रहता है बहन भाई का। अल्हम्दुलिल्लाह बस पहुंच गए खैरियत से हम गीगा, और बारिश भी रुक गई, आप देख सकते हैं अभी अभी जस्ट रुकी है बारिश। जैसे ही हम एंटर हुए बारिश रुक गई। इतने दिन हो गए थे ना, मैं कहीं बाहर गई नहीं थी, ना कोई शॉपिंग की ना कुछ, तो मुझे तो अजीब से कुछ हो रहा था आज। और जैसे ही फिर इतनी गर्मी के बाद मौसम इतना हसीन हुआ तो मैंने सोचा नहीं जी आप अब तो घर बैठना ही नहीं, अब तो बस जाना है, कहीं ना कहीं आउटिंग करनी है। दूसरा ये हुआ कि आज मेरे हस्बैंड का जो खाना था ना वो भी ऑफिशियली कहीं डिनर था कि आज लेट आएंगे, तो मैंने सोचा कि चलो ठीक है। वैसे मैं उनकी वजह से ना वो शाम को आते हैं तो कम ही कहीं जाती हूँ, क्योंकि मुझे खुद अच्छा नहीं लगता कि जब हस्बैंड थका हुआ आए और आप घर में ना हो। तो हालांकि मुझे कभी भी ऐसी कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, मना भी नहीं करते, लेकिन बस मुझे खुद अच्छा नहीं लगता कि जब भी कभी हस्बैंड घर आए शाम को थके हुए तो वाइफ़ को घर में रहना चाहिए। इसी तरह जो एक हस्बैंड होता है उसको एक मेंटली रिलैक्सेशन मिलती है, अपने घर आके सुकून मिलता है। उसके बाद मैं सबसे पहले जो यहाँ आना चाह रही थी ना, मैं मिनीसू पे आना चाह रही थी, क्योंकि यहाँ पे जो गीगा मॉल का है ना, ये इस पे हमेशा ऑफ़र्स होती हैं, 20% ऑफ़ होता है, डील्स होती हैं, तो मैं अक्सर यहीं पे आती हूँ, इसी वजह से आती हूँ। लेकिन आज क्या हुआ कि कुछ भी काम का नहीं था यहाँ पे, ऑफ़र्स भी कोई ख़ास नहीं थी, बिल्कुल ही फ़जूल थी। अच्छा, एक और चीज़ मैं आपसे पूछ लूँ फिर मुझे भूल जाएगी, ये जो फ्राइंग पैन है आप में से किसी ने भी यूज़ किया है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा। मैं लाहौर के टाइम से ये लेने का सोच रही हूँ, इसकी क्वालिटी मुझे बहुत अच्छी लगती है, लेकिन मैं बस कंफ्यूज हो जाती हूँ। छोटा वाला 1300 का है, बड़ा वाला 1600 का है, तो आप प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा अगर आपने यूज़ किया है। उसके बाद मैंने बस कुछ चीज़ें ली, ज़्यादा नहीं ली, मैं आपके साथ घर जाके शेयर करूँगी। और भाई को यहाँ पे मैं कह रही थी कि मुझे तुम ये हेडफ़ोन कोई चेक करके दो, कोई अच्छा है तो ले लेते हैं, क्योंकि मुझे बहुत ज़रूरी चाहिए था, लेकिन कोई भी काम का नहीं मिला। और जो अच्छे थे वो वायरलेस थे, तो वो मैं लेना नहीं चाह रही थी क्योंकि उनको फिर चार्ज करना पड़ता और इतना टाइम मेरे पास बिल्कुल नहीं होता। जो मैं काम करती हूँ, मेरा काम भी बस ऐसे ही होता है, बहुत ही भाग दौड़ में। उसके बाद हम आ गए कारफोर में। अब एक मैं आपको बात बताऊँ, आज कारफोर में इतना सुकून है, आप देख सकते हैं, क्योंकि आज वीकेंड नहीं है, वीकडेज़ में शायद ऐसे ही होता है। और इतना सुकून है कि मैं ख़ुद हैरान हो गई कि वाकई मैं हमेशा शायद वीकेंड्स पे ज़्यादा आती हूँ, अपने हस्बैंड के साथ कभी आ गई या भाई के साथ, तो मैं देखती हूँ कि काफ़ी रश होता है। तो आज इतना ज़्यादा कोई सुकून था ना यहाँ पे कि मैंने आराम से, हम जब एंटर हुए थे ना तो जो मेरे पेरेंट्स थे वो अपनी ट्रॉली लेके चले गए और मैं अपनी ट्रॉली लेके अपना जो जितनी चीज़ें हैं ग्रॉसरी है मैं वो ले रही थी। यहाँ पे जो है ना हम लोग आराम से अपनी अपनी हमने शॉपिंग की, क्योंकि एक साथ करो ना आप तो फिर ये होता है कि बस एक दूसरे को ढूंढते ही रहो, फिर शॉपिंग हुई पड़ी है। तो मैंने उनको कहा कि आप लोग आराम से कर लें, मैं अपनी कर लेती हूँ, आप अपनी कर लें, तो जब हम फ्री हो जाएंगे तो फिर कॉल पे हम बात कर लेंगे और हम फिर वहीं पे जो है ना मिल लेंगे और वापस चले जाएंगे। आई मैं सिर्फ थी कारफोर के लिए और मिनीसू के लिए, मेरा और कोई भी काम नहीं था। दूसरा ये था कि ज़ाहिर है इतनी देर मैंने नहीं लगानी थी, मैं सोच के आई थी कि मेरे पास सिर्फ 2 घंटे हैं, तो आने जाने का भी मैंने करना है, ये दोनों काम भी कंप्लीट करने हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी ग्रॉसरी हो गई और काफ़ी दिनों के बाद निकली, मौसम भी इतना अच्छा था तो बहुत मज़ा आया। आप बताइए आपके सिटीज़ में मौसम कैसा है? कराची में मौसम अच्छा हुआ, हैदराबाद में, सिंध में मौसम अच्छा हुआ है, पंजाब में भी बताइएगा। यहाँ तो माशाल्लाह अभी भी स्टिल बहुत बारिश हो रही है, रात को भी बारिश थी, यहाँ भी बारिश थी, अभी भी बारिश हो रही है, तो ज़रूर ही आप मुझे बताइएगा। और एक और चीज़ ये कि जो ग्रॉसरी का हॉल है ना, वीकेंड ग्रॉसरी का, वो मैं आपको बिल्कुल सेपरेट दूंगी, क्योंकि फिर ना व्लॉग बहुत लंबा हो जाता है और काफ़ी ज़्यादा मुझे रिक्वेस्ट आती है कि आप ग्रॉसरी क्यों नहीं शेयर करती। एक वीक गुजरता है ना, क्योंकि मैं वीकली शेयर करती हूँ, तो जैसे ही एक वीक गुजरता है तो सब आप लोग मुझसे कहने लग जाते हो कि हमें दिखाएं, शेयर करें, तो इसीलिए उसका मैं व्लॉग जो है ना इस बार अलग बनाऊँगी, चाहे वो 5 मिनट का होगा, 10 मिनट का होगा, वीडियो उसकी अलग होगी। और ये है कि फिर जो देखना चाहेंगे आप बिल्कुल देख लीजिएगा, जिनको नहीं पसंद तो कोई बात नहीं, आप मत देखिएगा, इसलिए फिर मैंने सोचा कि मैं इसको सेपरेट रखूँगी।
आज काफ़ी दिनों के बाद मैंने इनका सैलड लिया। वैसे मैं यहाँ का सैलड बिल्कुल नहीं लेती, मुझे अच्छा भी नहीं लगता इनका सैलड। तहज़ीब के सैलड के बाद तो आई डोंट थिंक सो कि कोई भी अच्छा लगता होगा, लेकिन बस आज मेरा दिल चाह रहा था कि चलो ले लूँ मैं। और भूख भी लग रही थी यहाँ पे, क्योंकि नाश्ता मैंने किया था, फिर मैंने खाना खाया था 3 बजे शायद खाया था मैंने, हाँ। उसके बाद मैंने कुछ नहीं खाया और अभी तकरीबन रात के 9:30 पौने 10 हो रहे हैं। तो बस मैंने ले लिया था फिर सैलड, क्योंकि मैंने सोचा था मैं जल्दी से घर जाके खा लूँगी। इसके बाद फिर और भी कुछ काम है जो कि मैं आपको बताती हूँ, आपके साथ शेयर करती हूँ। और ऑलमोस्ट मेरी ग्रॉसरी कंप्लीट हो गई है, बस थोड़ी बहुत रहती है वो मैं करूँगी। उसके बाद मैं बिलिंग कराऊँगी और फिर चलते हैं घर। और यहाँ पे मैं आ गई हूँ अम्मी के घर। मैं अपने घर नहीं गई, मैं अपने घर गई थी, मैंने सारा सामान अपने घर रखा और फिर मैं दोबारा अम्मी के घर आ गई हूँ, क्योंकि मेरे पास गाड़ी जो है भाई की थी और वो हमें छोड़ के चला गया था जी। तो मैंने अपने पेरेंट्स को भी ड्रॉप करना था और मेरे हस्बैंड ने भी आना था और कुछ हमारे और भी कुछ कोई काम थे 1-2, तो वहाँ हमने जाना था। तो इसलिए इनको मैं यहाँ पर अभी ड्रॉप करके और फिर मैं गई थी बाहर। और मेरे हस्बैंड जैसे ही घर आए तो हम लोग जा रहे हैं बाहर, क्योंकि एक बहुत ही ज़रूरी काम था तो वो हमने करना था। हालांकि हम काफ़ी लेट हो गए, इस टाइम रात के 12 बज रहे हैं, लेकिन हमें करना था तो हमें जाना पड़ा। आज का दिन माशाल्लाह अच्छा गुजरा, बस भागते दौड़ते ही पूरा दिन गुजरा, लेकिन बहुत मज़ा आया। मौसम इतना अच्छा हो गया, अच्छी शॉपिंग भी हो गई और इन्जॉय किया। मैं तो वैसे आपको पता है छोटी छोटी चीज़ों पे खुश होती हूँ। मेरे लिए इतनी बड़ी बड़ी चीज़ें जो हैं वो ज़रूरी नहीं होती कि वो हों मैं तभी खुश होंगी। तो मेरी लाइफ में मेरे लिए छोटी छोटी चीज़ें ही बहुत होती हैं। बस वो काम किया, उसके बाद घर आते हमें तकरीबन 1 हो गए होंगे, 1 हो गया होगा। और जैसे ही मैं घर आई तो भाई गया हुआ था फ्रेंड्स के साथ, मौसम अच्छा था, वो सब भी निकले हुए थे। तो वापसी पे वो मेरे लिए पिज़्ज़ा लेकर आया। भाई है, बहन भाई का प्यार ऐसे ही होता है। तो जहाँ भी वो जाता है तो मेरे लिए ज़रूरी कुछ ना कुछ पैक करा के लाता है। मेरे हस्बैंड भी मोस्टली यही करते हैं और भाई भी यही करता है। भाई ना गया था फ्रेंड्स के साथ, तो उसने स्पेशल मेरे लिए जो है ना जो खाया तो मेरे लिए अलग से साइड पे रख के और पैक करा के ले आया। तो अभी वो मुझे देने आया था, बस दे के और चला गया। तो बहन भाइयों का प्यार माशाल्लाह ऐसे ही होता है। अल्लाह ताला हर बहन भाइयों का प्यार जो है वो ऐसे ही रखे, सलामत रखे हमारे भाइयों को हमारे सरों पे। मैं इतनी खुश हो गई, उसने मुझे बताया ही नहीं, जस्ट कहा कि बस मैं आ रहा हूँ, तुम डोर खोलो, और दे के और चला गया कि ये तुम खाना, तुम्हारा हिस्सा है। और बस उसके बाद ना फिर मैं घर के काम करती रही 2:30 बजे तक, 2:30 तक मैं काम करती रही। मैंने पूरा किचन क्लीन किया, चीज़ें समेटी। उसके बाद ये रुमाल मैंने यहीं वॉश करके रख लिए, क्योंकि मेरे हस्बैंड अभी सो रहे हैं और मैं बाहर जाके शोर नहीं करना चाह रही थी, तो इनको वॉश करके मैंने यहीं रख लिया। तो चलें जी, अब आपसे इजाज़त चाहती हूँ। कल के व्लॉग में आपसे मुलाकात होगी। आज मैं बहुत थक गई हूँ, कल इंशाल्लाह ताला मिलते हैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।